English. Okay, in our previous video मैंने आपको चैप्टर नंबर 4 साउंड ऑफ CH, SH एंड TH सिखाया था. ओके, इन आवर टुडेज वीडियो मैं आपको चैप्टर नंबर 5 साउंड ऑफ CK, BE एंड TR सिखाऊंगी. ओके, यानी कैसे CK, BE और TR का यूज़ करके हम वर्ड्स को प्रोनाउंस करते हैं. ओके, यहाँ पे कुछ पिक्चर्स दिए गए हैं, उसको आपको आइडेंटिफाई करना है और उसके नीचे कुछ वर्ड दिए हैं. मैं आपको एक एक करके बोलती जाऊंगी और आपको मेरे पीछे पीछे रिपीट करना है. ओके, सो लेट्स स्टार्ट अवर क्लास. फर्स्ट है लॉक. लॉक की स्पेलिंग LOCK, लॉक. वंस अगेन LOCK, लॉक. फ्रॉक, FROCK, फ्रॉक. FROCK, फ्रॉक. नेक्स्ट डक. DUCK, डक. DUCK, डक. नेक्स्ट सिक. सिक मतलब बीमार. SICK, सिक. SICK, सिक. नेक्स्ट नेक. NECK. वंस अगेन NECK. नेक्स्ट स्टिक. STICK, STICK. नेक्स्ट बेड. BED, बेड. वंस अगेन BED, बेड. नेक्स्ट बैंड. बैंड मतलब मुड़ना. ओके, BEND, बैंड. BEND, बैंड. नेक्स्ट बेगर. बेगर यानी किसी इंसान से कुछ मांगना, यानी मांगने वाला इंसान. बेगर. बेगर की स्पेलिंग BEGGAR, BEGGAR. नेक्स्ट बी. BEEB. वंस अगेन BEEB. नेक्स्ट बिहाइंड. बिहाइंड मतलब किसी चीज़ के पीछे छुपना. वंस अगेन किसी चीज़ के पीछे छुपना. जैसे कि यहाँ पे एक बर्ड है. बर्ड जो है वो ट्री के पीछे है. बिहाइंड द ट्री है, यानी ट्री के पीछे है. बिहाइंड की स्पेलिंग BEHIND, BEHIND, बिहाइंड. बेल. BELL, बेल. BELL, बेल. नेक्स्ट ट्रेन. TRAIN, ट्रेन. TRAI. नेक्स्ट है ट्री. TREE, ट्री. TREE, ट्री. नेक्स्ट ट्रंक. ट्रंक मीन्स एलिफेंट का सूंड. ट्रंक. TRUNK, ट्रंक. TRUNK, ट्रंक. नेक्स्ट स्ट्रॉबेरी. STRAWBERRY, स्ट्रॉबेरी. वंस अगेन STRAWBERRY, स्ट्रॉबेरी. नेक्स्ट है ट्राइंगल. TRIANGLE, ट्राइंगल. TRIANGLE, ट्राइंगल. नेक्स्ट ट्रक. TRUCK, ट्रक. TRUCK, ट्रक. नेक्स्ट ट्रॉफी. TROPHY, ट्रॉफी.
TROPHY ट्रॉफी। नेक्स्ट ट्रैप। ट्रैप मतलब किसी चीज़ में फंस जाना। जैसे कि ये बर्ड है, ये बर्ड किस में है, केज में फंस गया है, तो इसे हम ट्रैप कहेंगे। ओके, ट्रैप की स्पेलिंग TRAP, ट्रैप, TRAP, ट्रैप। ओके, सो चिल्ड्रंस, ये थे आपके CK, BE और TR का यूज़ करके कुछ वर्ड। ओके, आपको क्या करना है, आपको इसको अपने नोटबुक में लिखना है और लर्न करना है। ओके ओके चिल्ड्रंस, ये आपका चैप्टर नंबर 5 साउंड ऑफ CK, BE एंड TR का एक्सरसाइज है। ओके, इसे मैं आपको सॉल्व करके दिखाऊंगी। आपको अपने टेक्स्ट बुक में आपको लिखना है उस हिसाब से। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। फर्स्ट हमारा क्वेश्चन है, रीराइट द लेटर्स टू मेक वर्ड। यानी यहाँ पे जो वर्ड्स है उसको यानी इधर उधर कर दिया है, आपको उसको अरेंज करके पिक्चर के हिसाब से पिक्चर को आइडेंटिफाई करके करेक्ट स्पेलिंग यहाँ पे लिखना है। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। फर्स्ट है क्लॉक। क्लॉक की स्पेलिंग CLOCK, क्लॉक। वंस अगेन CLOCK, क्लॉक। नेक्स्ट ब्रिक, BRICK, ब्रिक। वंस अगेन BRICK, ब्रिक। नेक्स्ट टिक, TICK, टिक, TICK, टिक। नेक्स्ट डक, DUCK, डक, DUCK, डक। नेक्स्ट बी, BEE, बी। वंस अगेन BEEB। नेक्स्ट ट्रक, TRUCK, ट्रक, TRUCK, ट्रक। नेक्स्ट ट्री, TREE, ट्री। वंस अगेन TREE, ट्री। नेक्स्ट ट्रेन, TRAIN, ट्रेन, TRAIN, ट्रेन। ओके, सो ये था आपका जंबल वर्ड जिसे हमने प्रॉपर पिक्चर को आइडेंटिफाई करके उसका प्रॉपर स्पेलिंग लिखा। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, राइट मिसिंग लेटर एंड कंप्लीट द वर्ड। यानी यहाँ पे कुछ है ना लेटर मिस कर दिया है, आपको पिक्चर आइडेंटिफाई करके उस वर्ड को कंप्लीट करना है। ओके, फर्स्ट है सॉक। सॉक की स्पेलिंग SOCK, सॉक, SOCK, सॉक। नेक्स्ट है स्टिक। स्टिक की स्पेलिंग STICK, स्टिक, STICK, स्टिक। नेक्स्ट है रॉक। रॉक की स्पेलिंग ROCK, रॉक, ROCK, रॉक। नेक्स्ट है ट्री। ट्री की स्पेलिंग TREE, ट्री। वंस अगेन TREE, ट्री। ओके, नेक्स्ट हमारा है टिक राइट अगेंस्ट द सेम साउंड वर्ड। यानी यहाँ पे वर्ड दिए गए हैं, यहाँ पे कुछ डिफरेंट वर्ड दिए गए, बट आपको क्या करना है, इस वर्ड से जो सेम साउंड करता हो, सेम ही हो,
तो उसमें राइट टिक करना है। ओके, सो फर्स्ट है हमारा LOCK लॉक, LOCK लॉक। हम पढ़ेंगे वर्ड्स, नेक्स्ट जो 3 है TRAIN ट्रेन, नो, DUCK डक, DUCK डक, STICK स्टिक। ओके, तो DUCK डक और STICK स्टिक, ये दोनों इससे साउंड करता है, लॉक, डक, स्टिक। ओके, तो हम क्या करेंगे, डक पे राइट करेंगे और स्टिक पे राइट करेंगे। ओके, वेल, बेल, BELL बेल, BELL बेल, BATH बात, नो, BE B, once again BEEB, SELL सेल। यस, ये जो है इससे मैच कर रहा है। कैसे, इसमें भी डबल एल है और इसमें भी डबल एल है, तो हम सेल पे टिक करेंगे। ओके, नेक्स्ट है ट्री, TREE ट्री, once again TREE ट्री, TRUST ट्रस्ट, TRUST ट्रस्ट, TRUNK ट्रंक, नहीं, BEEB। ओके, सो ये वाला वर्ड इससे सेम साउंड करता है, तो हम बी में राइट टिक करेंगे। कैसे, इसमें भी डबल ई है और इसमें भी डबल ई है। ओके, सो ये था आपका चैप्टर नंबर 5 का एक्सरसाइज, जिसे आपको टेक्स्ट बुक में कंप्लीट करना है। ओके, और इसके पहले मैंने कुछ वर्ड्स आपको रीड करके बताए थे, जिसे आपको अपने नोटबुक में कंप्लीट करना है और ये सब वर्ड को लिखना है। ओके, इट्स इनफ फॉर टुडे, वी विल मीट इन आवर नेक्स्ट क्लास, सो बाय, हैव अ नाइस डे।